हेलो एवरीवन। अगर आपके भी फ्रिज में मेरे फ्रिज की तरह बहुत सारी बर्फ़ जमा हो गई है तो आपको क्या करना होगा ये मैं बताऊंगी। सबसे पहले तो आपको कोई भी शार्प चीज़, चाकू वगैरह आपको यूज़ नहीं करना है बर्फ़ निकालने के लिए। आपको ये करना होगा कि ये जो बटन दिख रहा है बीच में, इसको आपको पुश करना होगा। ऐसे उसमें थोड़ा आवाज़ आएगी। उससे क्या होगा, उस बटन को दबाने से कि जो आइस वगैरह रहेगी वो मेल्ट हो जाएगी, डिफ्रोस्ट हो जाएगी और सारा उससे पानी, आइस पिघल के पानी हो जाएगा। और 24 आवर्स के बाद ये सारी बर्फ़ पिघल जाएगी। सो थैंक यू।